क्या हाल है मटका? क्या हाल है मटका? मैं बढ़िया छमक छलो, तू बता। छमक छल्लो नहीं, रेफ्रिजरेटर हूँ मैं। हाँ ठीक है, आ जा बैठ कर बात करते हैं। बैठ के बात करेंगे अब दोनों मटका। बहुत गर्मी है आजकल, लेकिन मेरे अंदर तो बहुत फ्रिज ठंडी क्या है। क्या फ्रिज कर में आके सकता है बैठ भाई? जाया कर मस्त। ठंडा बोलता कर जा। सकता है। पानी की बोतल से लेके सब्जी सब ठंडा रखता हूँ। सब कुछ है मेरे पास शॉर्टी। दही भी जमा देता हूँ, भाई बर्फ भी दादी बना देता हूँ। बोलेंगी तुम बोलो तो देखो। तुम्हारी फील्डिंग भी लगा देता हूँ। मेरे साथ जुड़ जाओ, ऐश करोगे ऐश। दूसरे का मटका सहारा बोल लेकर रहा है चलने भाई की आदत नहीं मेरी, अकेले ही काफी हूँ। मतलब बिजली से चलता है भाई एक तू, बार तार निकाला और फ्रिज की तेरा खेल तार खत्म। निकाल दो। इको फ्रेंडली हूँ फ्रिज। मैं, पर्यावरण बचाती हूँ मैं, दादी शुद्ध के और मटका तो फायदेमंद माटी पानी से ही पिलाती मिला हूँ हुआ मैं। है। तेरे जैसे का औकात भाई दिखाती फिर हूँ भी मैं। इस मटका हो रहा है। मेरे पावर को मत भूल तू। मुझे वीडियो याद आया हो रखने तो की पसंद जरूरत वाले में नहीं। लाइक, कमेंट, मारा शेयर, जाएगा, सब्सक्राइब मिट्टी में मिल जरूर जाएगा। करना। मिट्टी का ही मटका हूँ, भाई मिट्टी से कहने ही जुड़ी दादी हुई की हूँ। चले जाए तुझे यहाँ डर से। नहीं टूटने का? जवानी में ही भाई वो दिल बच तोड़वा नहीं ली थी, अब पाएगी। क्या डर।